कुछ लोग खर्राटे क्यों लेते हैं, कभी सोचा है? जब हम सोते हैं तो हमारी बॉडी रिलैक्स रहती है, तब गले और मुंह की मसल्स भी रिलैक्स हो जाती है, जिससे सोते समय सांस की नली थोड़ी सिकुड़ जाती है। जब आप सांस लेते हो तो हवा इस ब्लॉक रास्ते से स्पीड से गुजरती है, जिससे गले की मसल्स वाइब्रेट होती है और खर्राटे की आवाज आती है। जितनी गहरी नींद होगी मसल्स उतने ही रिलैक्स होंगे और खर्राटे उतने ही तेज। लेकिन जागते समय हम खर्राटे नहीं लेते, क्योंकि तब हमारे गले की मसल्स ओवरऑल पूरी बॉडी एक्टिव रहती है, इसलिए एयर का रास्ता भी खुला रहता है और कोई वाइब्रेशन नहीं होती।